आ देखो जी मुंडे ने ट्रैक्टर बनाया है ऑटोमैटिक। आ देखो जी मुंडा ट्रैक्टर चला रहा है जी। आ देखो जी ये मुंडा 8 क्लास च पढ़दा है, इन्हें ट्रैक्टर बनाया जी। आ देखो आ देखो जी मुंडे ने ट्रैक्टर बनाया जी। 2 मोटर लाइया इंज चलदा, देखो कितनी तेज भजदा। आ देखो बैक नू भी चलदा जी, बैक नू। पीछे कर खड़ जा। आ देखो जी मुंडे का कमाल, मुंडा इंजीनियर बनूगा जिस हिसाब नाल लग रहा। 8 क्लास का मुंडा है देखो। नीचे रख। परमात्मा इनू तरक्की बख्शे, चंगा वड्डा इंजीनियर बनावे।